औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 16 जून 2026 है। ये मैं आया हूँ HIT गेट नंबर 6 शाहपुर। चलो मैं HIT गेट नंबर 6 शाहपुर का पूरा मार्केट दिखाता हूँ, पूरा व्यू दिखाता हूँ। ये HIT गेट नंबर 6 है, लेफ्ट तरफ मार्केट है। ये होटल है जहाँ पे मैं बैठता हूँ। आगे जो रोड जाता है वो खुरमपराचा की तरफ जाता है और ये मार्केट है। तो यहाँ पे मेरी वीडियो कंप्लीट होगी। मेहरबानी।